आप 2 कप पानी में लौंग, काली मिर्च एक एक पीस लेना है, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, उसको कद्दूकस कर लीजिए, एक जो है तेज पत्ता, और साथ में उसको अच्छे से उबालिए, खूब अच्छे से उबालिए, साथ में थोड़ी सी सौंफ डाल दीजिए। तो जब ये बहुत अच्छे से उबलकर 1 कप रहने के थोड़ा सा ज़्यादा रह जाए तब इसमें गुड़ डाल दीजिए और फिर उसको अच्छे से उबालिए और फिर उसको छान कर गरम गरम पीजिए। तो आपका जो सर्दी जुकाम जो इस मौसम में चल रहा है वो छूमंतर हो जाएगा, जो जमा हुआ बलगम है वो भी आपका निकल जाएगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।